पैरवाड़ी करके मास्क को पहन के रखा है। बिना मास्क कोई नहीं दिखे। बिना मास्क पाए जाने पर आपके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। पैरवाड़ी करके मास्क पहन के रखे। बिना मास्क पाए जाने पर आपके खिलाफ कार्रवाई होगी। सभी दुकानदारों आमजन से हाथ जोड़कर निवेदन है कि अपना अपना मास्क को पहन के रखें। बिना मास्क कोई नहीं। कोई भी बिना मास्क पाए जाने पर आपके खिलाफ कठोर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। सभी से हाथ जोड़ के निवेदन है कि अपना अपना मास्क को पहन के रखा है। आओ निकले क्या निकले मतलब करा भैया क्या वीडियो नहीं वीडियो कब टीवी में चले वीडियो को में क्या ना क्या बकरी खपा दे है तो बकरी